मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप की मौत के मामले पर विपक्ष हमलावर हो गया है, लगातार सरकार से सवाल कर रहा है। इन सब के बीच में छिंदवाड़ा में कफ सिरप से हुई मौतों पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा, जब लापरवाही होती है और हम अपने लोगों को खो देते हैं तो बहुत दुख होता है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने प्रभावित बच्चों से मुलाकात की। हम किसी भी विषय पर सकारात्मक आलोचना और चर्चा का स्वागत करते हैं, चाहे विपक्ष की ओर से हो या मीडिया की ओर से हो या आम आदमी की ओर से हो। इस पूरे मामले को लेकर के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा क्या है, आप खुद सुन लीजिए उन्हीं की जुबानी। जैसे मैंने कल भी कहा था कि चुने हुए जनप्रतिनिधियों के साथ प्रशासनिक अमला उनसे तालमेल करते हुए सारी योजनाओं को जनता के बीच नीचे उतारने का काम में बैकबोन की भूमिका रखे। हमारे अधिकारी सबकी मदद करें, शासन की व्यवस्था माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सुव्यवस्था में कैसे उतरे, इस दिशा में हम काम करें। और इसी बीच ये बात सही है कि इतने बड़े राज्य में इन व्यवस्थाओं के आधार पर जब ऐसी कोई घटना होती तो मन में भारी दुख होता। मैं भरे मन से भी कह सकता हूं कि जब ये हम सबको भी लगता है कि कहीं ऐसी कोई चूक होती है, जब कोई घटना के आधार पर हमारे अपने बीच में से हमारे यहाँ से जाते हैं तो बहुत कष्ट होता है। चाहे वो हमारी छिंदवाड़ा की बात हो, मैं उस पूरी घटना में आज भी हमने अपने मंत्री जी को कल माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी नागपुर भी जहाँ भर्ती थे बच्चे वहाँ भी गए, और जो जहाँ मैं गया था वो उसके अलावा भी कई स्थानों पर वो भी गए हैं। और कुल मिलाकर के ये हमारे सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मैं अपने पक्ष के लोगों से भी और प्रतिपक्ष के लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि चुनाव तो 5 साल बाद आता है, लेकिन चुनाव के बीच में हमारी परस्पर समझ भी बढ़ी रहे, सहानुभूति भी रहे और एक दूसरे की जानकारी के आदमी सकारात्मक आलोचना का कोई बुरा नहीं मानता है, लेकिन अपने अपने दायरे में लेकर के सही बात बताए, तो चाहे वो प्रशासन को सामान्य व्यक्ति बताए, प्रेस मीडिया बताए, नेता प्रतिपक्ष या बाकी लोग बताएं, हम सब उनका स्वागत करेंगे। मुझे लगता है कि ये 2 दिन का हमारा अपना लगभग 8 साल बाद एसपी कलेक्टर की बैठक का ये आयोजन हुआ था। कोशिश कर रहे हैं कि 1 साल 3 महीने के टारगेट के बीच में 6-6 महीने में हम इसको रिव्यू। वहीं छिंदवाड़ा में कफ सिरप से हुई मौतों पर राज्य मंत्री स्वास्थ्य नरेंद्र शिवाजी पटेल ने कहा, मुख्यमंत्री मोहन यादव खुद इस संवेदनशील मुद्दे पर तत्परता के साथ पूरी विषय की निगरानी कर रहे हैं। हमारी प्राथमिकता की पीड़ित बच्चों को स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करें, उनके इलाज का पूरा खर्चा मध्य प्रदेश की सरकार वहन करेगी। इस मामले में जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। क्या कुछ कहा राज्य स्वास्थ्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल ने, आप खुद सुने उन्हीं की जुबानी। देखिए, मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव जी स्वयं इस संवेदनशील मुद्दे पे पूरी संवेदना के साथ में और तत्परता के साथ में स्वयं पूरे विषय को मॉनिटर कर रहे हैं। अभी जो बच्चे पीड़ित हैं उनकी हमारी सबसे पहली प्राथमिकता है कि उनको हम स्वास्थ्य सुविधाएं ऐसी प्रदान करें ताकि उनका जीवन बचाया जा सके। उसके लिए मध्य प्रदेश की सरकार के विभिन्न अधिकारी और डॉक्टर्स की भी ड्यूटी लगाई गई है। उनके इलाज का पूरा खर्चा मध्य प्रदेश की सरकार वहन करेगी, इसकी भी घोषणा हमारे मुख्यमंत्री जी ने की है। सबसे पहली प्राथमिकता यही है कि जो बच्चे उस दवा से प्रभावित हुए उनकी जीवन रक्षा की जा सके। दूसरा, उसके बाद में जितनी भी इस प्रकरण में दोषी हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो, कोई भी अपराधी बच ना पाए, इसके लिए मध्य प्रदेश की सरकार कटिबद्ध है। ये पूरा जो प्रकरण है वो तमिलनाडु की एक फैक्ट्री की वजह से हुआ है और इसके लिए जितनी दोषी तमिलनाडु सरकार की पूरी व्यवस्था है उस पर मीडिया ने शायद उतना चिन्हित नहीं किया जितना कि किया जाना चाहिए था, क्योंकि इसमें मध्य प्रदेश के सरकार के अधिकारीगण उतने दोषी नहीं हैं जितने से अधिक दोषी तमिलनाडु सरकार की व्यवस्था है। क्योंकि जो व्यवस्था है मैन्युफैक्चरिंग करने की, लाइसेंस देने की, वो स्टेट की है और जिस स्टेट में दवाई बनती है और उससे जब बिक्री के लिए वो बाहर आती है तो उसकी जवाबदारी उसको चेक करना, उसकी क्वालिटी चेक करना, हर बैच की लेबोरेटरी में चेक होना अनिवार्य है। तो ऐसी कहां पर तमिलनाडु की सरकार ने लापरवाही की है, तमिलनाडु की सरकार के किन अधिकारियों ने लापरवाही की है, वो भी हमारे ध्यान में आया। उसके लिए भी हम तमिलनाडु सरकार को लिख रहे हैं कि वो वहां पर इस बात की जांच करे कि उनके प्रदेश में स्थित फैक्ट्री से ऐसी अमानक दवाई कैसे बाहर निकल के आई है। उसके लिए भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं। मध्य प्रदेश की सरकार ने जो FIR की है उसमें भी गिरफ्तारियां प्रारंभ हो गई हैं।
हमारे टीम जा रही है, तमिलनाडु में भी पुलिस की टीम जा रही है और जो भी कंपनी के कर्ता धर्ता थे उनको गिरफ्तार करेगी। सर क्या कार्रवाई की जाएगी? बिल्कुल, चूंकि एफआईआर में भी डॉक्टर का नाम है तो जो भी न्यायोचित प्रक्रिया है वो उसके लिए जो भी दोषी हैं उनको सबके ऊपर कार्रवाई होगी। वहीं छिंदवाड़ा में कफ सिरप से हुई मौतों पर कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने कहा, यह ऐसी घटना है जिसमें पूरी तरीके से मध्य प्रदेश सरकार असफल रही है। ड्रग इंस्पेक्टर का काम होता है कि हर महीने सैंपल की जांच होनी चाहिए। उनकी नाकामी और भ्रष्टाचार के कारण ये घटना हुई है। क्योंकि ये ऐसी घटना है जिसमें कि पूरे तरीके से मध्य प्रदेश की सरकार असफल रही है। ड्रग इंस्पेक्टर और ड्रग कंट्रोलर की जो ड्यूटी है कि हर महीने इसकी जांच होना चाहिए, सैंपल लिया जाना चाहिए, सैंपल लेते नहीं है, महीने बंधे हुए हैं और पूरी उनकी जो नाकामी है और भ्रष्टाचार है उसकी वजह से घटना हुई है। वो दोषी हैं क्योंकि उन्होंने वहाँ पे वहीं की फैक्ट्री है और वहाँ से सैंपल। वो तो ठीक है, लेकिन सैंपल तो आपको यहाँ लेना था ना। कोई जहर बना रहा है तो क्या आप उसको जहर उसने बनाई तो उसको जवाबदारी है, आपकी नहीं है। आप क्या कर रहे थे? वहाँ की जवाबदारी वहाँ की कंपनी की जवाबदारी है तो वहाँ की सरकार देखेगी। आप यहाँ तो बताओ आपने क्या किया। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में कफ सिरप की वजह से बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। बीते 24 घंटों में 3 और मासूमों ने दम तोड़ दिया। अब मरने वालों की संख्या 20 पर पहुंच गई है। छिंदवाड़ा में 17, पांढुर्णा में 1 और बैतूल में 2 बच्चों की मौत हो चुकी है। 5 बच्चे अब भी नागपुर में जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं। अब कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी के ऑनर को गिरफ्तार किया जाएगा। उसे पकड़ने के लिए 2 टीमें चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी हैं। मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला ने बताया कि इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना में छिंदवाड़ा, पांढुर्णा और बैतूल को मिलाकर अब तक 20 बच्चों की जान जा चुकी है। वीडियो डेस्क अमरुजाला.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।